स्टेशन के पास व्यक्ति का शव मिलने से सनसनी। शव के पास शराब की बोतल पड़ी मिली। मृतक की गर्दन पर चोट के निशान। परिजनों ने लगाया हत्या का आरोप। फतेहाबाद मार्ग पर लगाया जाम, हंगामा। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। आगरा से अनीस सैफी की रिपोर्ट। थाना शमशाबाद क्षेत्र का मामला।